हेलो, जैसा कि मेरे पीछे आप देख सकते हैं, इसको क्या कहते हैं मालूम? ये दुबई मॉल के अंदर है। इसे कहते हैं ह्यूमन स्कल्प्टेड वाटरफॉल। इसकी तकरीबन हाइट है 20 मीटर। ये दुबई मॉल के 3 फ्लोर को कवर करता है। और ये दुबई मॉल के अंदर है। ये काफी अच्छा स्पॉट है वीडियो और फोटो निकालने के लिए। सब यहाँ पर आके फोटोज और वीडियो लेते हैं। ये दुबई मॉल का बहुत ही फेमस स्पॉट है। और ये देख सकते हैं, ये ऐसा ह्यूमन स्कल्प्ट है ये। तो ये ऐसा लगता है कि जैसे पानी के साथ स्मूथली गिर रहा है। तो ये सब एक बार बैकग्राउंड ऊपर बताओ भैया, एक बार दिख रहा है सब। तो ये थी इसकी इंफॉर्मेशन इसके बारे में।